एक तरफ खड़ी है मेरी बेनेली 600i, दूसरी तरफ खड़ी है कावासाकी की Z800। दोनों में एक साउंड कंपैरिजन कर लेते हैं, देख लेते हैं कि इसका कैसा साउंड आता है। वैसे मैं आप लोगों को बता दूं, इसके अंदर बेस ज़्यादा है, उसके अंदर लाउडनेस ज़्यादा है। साउंड सुन लेते हैं, थोड़ा आइडिया आप लोगों को मिल जाएगा। इसके अंदर बेस है, बिल्कुल बेस। सिर्फ 4000 RPM तक ही मैंने रेप करा था, बहुत ज़्यादा नहीं करा क्योंकि वहाँ पे अंकल बैठे थे, Z100 गाली बकेंगे। 800। अब इसके 4000 RPM पे सुन लेना आप। चार छोड़ो, यही सही है। तगड़ा है भाई इसका। इसका साउंड आप लोगों को ज़्यादा अच्छा लगा और शॉर्ट पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।